So thank you, Ashish sir and Ashmita, and good to see Mukesh here speaking because I remember Mukesh was with us for some time. And so I think the one word description is, I think Mukesh is a Shahjahan of Indian advertising. How I say, because I think as he also said, and I have seen him that he loves his idea, no matter what. मकैन में नहीं होगा तो स्केयरक्रो में हो जाएगा, स्केयरक्रो में नहीं होगा तो एफसीबी में होगा, बट ही लव्स हिज आइडियाज. आई हैव सीन हिज पैशन. आई रिमेम्बर ही लव्ड वन वन ऑफ हिज आइडिया आई थिंक, एंड ही एंटर्ड इट फ्रॉम स्केयरक्रो देन. एंड आई सॉ हिम द हार्ड वर्क ही पुट टू एग्जीक्यूट दैट आइडिया. एंड आई इन माई प्रेजेंटेशन टू हाउ टू मेक पोर्टफोलियो आई डू यूज दिस एग्जाम्पल ऑफ शाहजहां, दैट दोज हु लव देयर आइडियाज मेक श्योर दैट दैट इज बीन एग्जीक्यूटेड इन सच अ वे दैट इट इज नॉट लेस देन अ ताजमहल. वेदर इट्स टूम्ब ऑफ अ गर्लफ्रेंड और वॉट एवर, आई थिंक दे वुड डू, दे विल यूज द बेस्ट ऑफ द मटेरियल, द बेस्ट ऑफ द आर्टिजन्स एंड कारीगर, द बेस्ट ऑफ द टाइम, बेस्ट ऑफ द lighting of moonlight or whatever, and make their Taj Mahal you know, come across very glorious to the world. I think another thing I would say that see, having one idea is one thing, but sustaining the generation of idea and being passionate forever is another thing. I would request in a glimpse or in a nutshell, if Mukesh can tell the students that what all other ideas equally passionately he did, whether it is one not one doesn't matter, but I think he's been consistently passionate, and I think that is the most important. That is what I like about Mukesh, that he's been lifetime passionate. That's why I call him Shahjahan, because he loves his idea always and he does everything every time. So the one which is seen by people is the punishing signal, but I have seen him doing it all the time, and I think that is what is the most important thing, that you need to. Ek idea to theek hai, shayad aa jayega aur shayad aapka kundliya aur grah theek honge to wo ho jayega, but consistently aapki kundli theek ho na ho usko theek kar dena. That is what probably you need Mukesh, and we need to learn, all of us need to learn from Mukesh. Mukesh, batao na yaar. सर क्या बताऊं, अभी इतना इतना आपने सब मुझे बोल दिया मेरे बारे में, तो सो मेरे मुंह से वर्ड्स नहीं कर रहा है अभी, बट लाइक मैं मनीष सर को आई थिंक मैकेन से जानता हूँ, लाइक यू नो कि मनीष सर एंड फिल्म्स एंड ऑल दैट. So I'm always like I'm a big film lovers, and Manish sir se main tab se follow karo, like always ki ye ek like film ke bare mein bhi hai na, wo crafting cheez hai na yaar, ye kaise craft kiya na, I'm always like curious ki Manish sir ne kaise craft kiya hoga. Like industry mein itne sare acche acche seniors hai jinse like I'm always learning, but bahut sare, and again my roles I'm asking question ki ye kaise kiya hai, because उनसे आंसर से यू यू लर्न अ लॉट एक्चुअली. ओके, बिकॉज उन लोग का एक्सपीरियंस हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक बिकॉज एक आइडिया भी क्रैक करना इज लाइक व्हाट प्रोसेस, और उसके बाद उसका क्राफ्टिंग एंड एजुकेशन के ना अनदर प्रोसेस, सो लाइक यू हैव टू लर्न दैट स्टेप्स. ओके, अगर वो प्रोजेक्ट पे काम नहीं किया बट और किसी ने काम किया है और उसका एक्सपीरियंस अगर वो आपके साथ शेयर कर रहा है, that is good for you actually for learning, and I always as a main bolta hu ki always student rehna acha rehta hai, kyunki wo thoda kuch na kuch drop out ho jata tha mind mein. So again Manish sir like one of the advertising mere liye to idols hai, I'm always follow, so itna sab kuch acha acha bola mere ko thoda acha laga. Good. तो वो बता ना, तू तेरे दो तीन प्रोजेक्ट तो बता ना, वो लोगों को मालूम नहीं रहेगा तो थोड़ा वो कितना मेहनत. आई थिंक तूने बहुत कुछ आर्ट स्टूडेंट्स को इकट्ठा करके रूम पे बना के वो सब बता ना थोड़ा, मेरे को भी रिकैप करने का.
अच्छा दिस फॉर हम लोग ने दिस वन प्रोजेक्ट फॉर लाइक फॉर एंकर के लिए हम लोग ने किया था फॉर दिस लाइक सेफ्टी फॉर लाइक फायर फायर सेफ्टी के लिए एंड देन वी वांट टू मेक लाइक कार्डबोर्ड्स द स्टोरी इज लाइक कंप्लीटली हम लोग को कार्डबोर्ड से बनाना था ओके तो फर्स्ट चैलेंज था कि वो लाइक इंडिया में अगर ये सब लाइक अगेन एग्जीक्यूशन ना कि ये बनाने वाले कौन है और देन अगेन द क्लाइंट बजट ऑल्सो कि अगर मेरे पास 25-26 लाख नहीं और तभी वो टाइम पे इतना सीजी वेल नहीं था तो हम लोग और हम लोग को प्रैक्टिकली बनाना था तो उतना उतना बजट में हम लोग कैसे करेंगे तो ऑलवेज मैं सोल्यूशन क्या निकलता कि सीधा कॉलेज में जाओ कौन अच्छे स्टूडेंट है उसको उठाओ उन लोगों से थोड़ा बात करो उन लोगों का टेस्ट ले लो उन लोगों को सीधा एजेंसी में लेके आओ और काम कराओ उन लोग से और खुद भी काम करो सो वो दैट अगेन माई वो लास्ट टाइम भी वो सब्जेक्ट है कि कितना टाइम वो सेम प्रोजेक्ट मेरा 3-4 महीना चला था मैं उन लोगों के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहा था कि वर्क होगा कि नहीं बट दिस इज अगेन दिस इज वन ऑफ द माई लाइक वन ऑफ द फेवरेट सब्जेक्ट मैं बोलूंगा कि उसमें क्राफ्टिंग सीखने को मिला लाइक हाउ यू एग्जीक्यूट दैट स्टोरी टेलिंग ओके एंड अगेन उसमें भी बहुत सारा R&D था हम लोग के लिए आई थिंक दिस वाज डन एट कॉकटेल मुकेश यस आई एम डन विद कॉकटेल्स बट अगर आई थिंक मनीष सर यही ना यस यस मनीष सर अच्छा मनीष सर शेयर द स्क्रीन या अगेन बहुत सारा R&D हुआ था ये एक्चुअल हम लोग ने फायर बाद में हम लोग ने जलाया था बिकॉज लवली हम लोग ने सोचा कि यार हम लोग ने एक फायर किया था इसमें वो मजा नहीं आ रहा था वो इफेक्ट नहीं आ रहा था तो जब भी हम लोग जला रहा तो हम लोग पहले हम लोग ने 5 मॉडल साइड बाय साइड लग कि वो जलने के बाद हम लोग को लगा कि वो उतना इफेक्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा जो भी स्टूडेंट जिन लोग ने बनाया वो एक्चुअली मेरे को अलाउ नहीं कर रहे थे कि प्लीज इतना मेहनत से बनाया जला रहे तो यार एक दिन और वो ऐसे कि फायर फटक से पकड़ रहा है तो बोला कि यार वो मजा नहीं आ रहा है नॉर्मल आग साइड को लग के वो पीछे लगा रहे और वो फील नहीं आ रहा है वो जलने का फील तो आना चाहिए तो उन्होंने वो पूरा सेट को जला दिया था See, I'll just explain it to the students, जिन्होंने ये कैंपेन शायद देखा नहीं होगा तुम लोग ने तो ना इफ यू लुक फ्रॉम लेफ्ट टू राइट लेट्स से कोई एक आदमी अपना फैक्ट्री बनाता है बड़ा बिजनेस बनाता है तो हाउ डज ही स्टार्ट ओके ही स्टार्ट्स विद अ वेरी स्मॉल थिंग एक छोटा सा दुकान था फिर थोड़ा बड़ा कर दिया या फिर उसे घर बना दिया या फैक्ट्री बना दिया व्हाटएवर तो वो स्लोली स्लोली बढ़ते जाता है ओके तो इफ यू कैन सी दिस इट इज ऑल मेड अप ऑफ एक्चुअल कार्डबोर्ड क्राफ्टिंग किया हुआ है लेफ्ट में देखो छोटा कुछ दुकान है फिर उसको थोड़ा बढ़ गया फिर और थोड़ा इन्वेस्ट किया देन यू स्टार्ट टू मेक इट बिग ओके और धीरे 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 जब आपका इतना बड़ा बन जाता है आफ्टर पुटिंग इन 20 years ऑफ योर लाइफ आप 20 साल 25 साल 30 साल जो सब में डाल रहे हो एंड इफ इट कैचेस फायर तो जस्ट इमेजिन व्हाट विल हैपन यू हैव नॉट जस्ट पुट इन मनी यू हैव पुट इन सो मच इनटू इट यू हैव कॉम्प्रोमाइज सो मच फॉर इट और इतना सब जाने के बाद अगर वो जल जाता है तो क्या होगा इट्स लाइक अ रिस्पेक्ट योर सैक्रिफाइस एग्जैक्टली रिस्पेक्ट योर सैक्रिफाइस बिकॉज़ हम लोग सैक्रिफाइस आई जस्ट वांट टू एक्सप्लेन इट टू द स्टूडेंट जिन्होंने ये देखा नहीं होगा सो दीस आर द वेज ऑफ एग्जीक्यूटिंग योर आइडियाज एवरी टाइम यू डोंट हैव टू मेक अ टीवीसी एवरी टाइम इट डजंट हैव टू बी एनिमेशन फिल्म और एनीथिंग अगेन दिस प्रोजेक्ट आल्सो लाइक लास्ट टाइम आई थिंक सुतार आस्क्ड मी कि यार ये इतना जल्दी सब्जेक्ट में कैसे और इसमें कितना टाइम जाएगा जब भी अगेन व्हेन यू थॉट ना एनी आइडियाज ऑन हम लोग वो नहीं सोचते कि एग्जीक्यूशन में कितना टाइम जाएगा वो जस्टिस होगा कि नहीं वो एज अ आर्ट डायरेक्टर मेरा काम है कि वो उतना जस्टिस होना चाहिए तो ट्राई करो कि उसको उतना जस्टिस मिले वी फॉर दिस वी डू 2-3 times शूट्स बिकॉज ऑफ फर्स्ट हम लोग ने किया था उसके इनसाइड एम्बिएंट लाइट नहीं था टू वेरी फ्लैट सो वी पुट इनसाइड एम्बिएंट लाइट्स टू लाइक एनी डेफिनेशन को आएगा उसको देन हम लोग ने स्पॉट्स लाइट डाल के ट्राई किया कि स्पॉट्स लाइट से सब्जेक्ट को कितना वेटेज मिल रहा है ओके अगेन दिस कार्डबोर्ड पेपर इज अ डिफरेंट टाइप ऑफ लाइक कार्डबोर्ड पेपर उसका टेक्स्चर हम लोग ने सैंपल पीस निकाल के रखा था कि वो लाइक फॉर एग्जाम्पल हम लोग को वेव निकालना है तो वेव देन अगेन दैट मेटल मटेरियल फिल कार्डबोर्ड से कैसे आएगा दिस इज अ लॉट ऑफ R&D इट्स नॉट जस्ट 1 month का प्रोजेक्ट है इट जस्ट
बनाने के लिए हम लोग को लाइक आई थिंक 1 ईयर्स गया हम लोग का ये. लाइक अगेन दिस आर लाइक अ well crafted project and this is my one of the favorite project. Again I say great. You can see all of you, I would request all of you to clap at your home, bhale wo taaliyan sunai nahi degi but Mukesh tak wo pahunch jayegi, I am sure. Okay, and you can see the kind of and also thanks to Manish sir ki aapne na ye share kiya at the right time and if you are zooming. Okay, I think students must have seen all these things. Itna detail mein dekhi. Sir, I think Mukesh ka jo tha na ki his curiosity of that, you know, film. I think it has been visible here. It's a storyboard in a three-dimensional space, right, Mukesh? Yeah. Like basically, you put one to last frame, but you change the medium. Normally, it's a sequential incidents. Right. Which you have put it with a partition, you try to draw up storyboard with a three-dimensional modeling. I think just changing the medium and executing with a most detailed way, I think that itself clearly changed the game basically and made it whatever it is. Basically, this is what even Neil French and David Droga also used to say. That वो हम लोग कुछ करते थे लाइक मैंने एक एड बनाया था किसी प्लैनेट एम के लिए तो उसने बोला कि उसको ऐसे मत भेजो इसको एड मत बनाओ उसको एनवायरमेंटल ग्राफिक्स स्टोर के लिए एंटर करो एंड देन इट वॉज वॉन ऑल ओवर द प्लेस सो आई थिंक इन ऑलवेज आई यूज टू हियर द बिग गाइज ऑल्सो यूज टू से द लेजेंड्स की ओके यू हैव टू सी इट Once you have the idea, you should see it from the different angle, and probably the same idea will become extremely magnanimous if you really change the way you look at it. I think that's what you did. It's a simple idea, but probably the way you have seen it, the way you have executed it, actually made it great. Yeah. Okay. There is no shortcut to all these things. No shortcut. Okay. The students have to learn these things. I think one last question to you, Mukesh, and then Manish sir also. The same question. You both can answer this. What are you looking for in a fresh portfolio? What are you looking, you know, expecting from all these youngsters, all these people who are coming into the industry or, you know, trying to, planning to work with people like you, actually? Okay, it would be a great. No, I will answer it before Mukesh. I would look for Mukesh in them. Okay, so please elaborate. What do you want to expect from these people who are coming? Or I always tell these people ki it is very important for you to find a good team, find a good mentor, find a good, some good people to work with. It is not just about salary. It is not just about the turnover of the brand or the turnover of that agency. Wo agency ka turnover 1,000 crore hai, to usme se aapko kuch milne wala nahi hai. They are not going to make you a partner from day one. So think of the team that you are going to work with. Okay, जैसे मुकेश ने बोला कि there are lot of seniors in the industry from whom you can learn. You have to always keep on learning. Okay, plan to launch yourself at a good place. What are they expecting? How can your portfolio be? How can you plan to reach there? वो सोचो. So please, sir, add Mukesh sir and Manish sir, both of you. Manish sir, please. Manish sir, please. Okay. See, I think. What I would look for is first and foremost is the portfolio shouldn't be restricted and boring. I would want the craziest and edgiest and quirkiest and politically incorrect and wildest ideas in the portfolio because that's where बाद में आपको जिंदगी में politically correct ही बनना है तो at least at the when you come out from the fresh from the college, I would expect that जितना मतलब आप jail वेल जाओ वैसा type का कुछ idea है कि नहीं. That's what I would like to see. I think the restrictive mind will be more restrictive over a period of time. So I think the starting point has to be the craziest, wildest, quirkiest, and bizarrest work I would want because then you can like a wild horse hota hai, usko dheere dheere tame karke ek matlab race ka ghoda banaya ja sakta hai. But I think a free mind is very important. I think
एंड देन जनरली आई वुड लुक एट फॉर द पैशन की इसको कितना पैशन है, उसको कितना हार्डवर्क करने का ताकत है. मतलब यू नो आई वुड नॉट लुक एट कि ओके उतना कितना स्किल है कि नहीं, वो कभी कभी कितना सॉफ्टवेयर आता है कि नहीं, वो शायद सीख जाएगा आदमी, वो तो स्किल हो जाता है. अगर वो पैशनेट रहेगा तो उसके आइडिया एक्सप्रेस करने का वो झरने जैसा है, कहीं ना कहीं रास्ता निकाल ही लेगा. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज अ कमिटमेंट. आई थिंक द पीपल हु से ओके मैं 2 साल एडवर्टाइजिंग करूंगा फिर मेरे को ना पोस्ट ग्रेड करना है, वैसा कोई बोलेगा तो मैं उसको हायर ही नहीं करेगा. बिकॉज मुझे लगता है कि मतलब एक तो पहले एकेडमिक्स करना है तो करके आओ, अगर आना है तो फिर वो मतलब 1 साल मैं 6 महीना इधर रहूंगा, फिर मेरे को आर्ट अकेडमी सैन फ्रांसिस्को में एडमिशन लेना है, फिर मैं उधर जाऊंगा, फिर पता नहीं, फिर मैं इधर करूंगा, फिर मैं अपना. सो ये जो कंफ्यूज्ड चीज है उससे समझ में आता है कि उसको कमिटमेंट नहीं है, वो डर रहा है कि मैं अगर इसको इस जो अपॉर्चुनिटी मुझे मिली है उसको मैं कमिट करूंगा तो वो शायद वो शादी और लिव इन वाला कंफ्यूजन में है कि मैं करूं कि नहीं करूं, करूं कि नहीं करूं, तो देन वो एक चीज नहीं कर पाएगा एट द एंड, अक्यूमुलेशन ऑफ रेपुटेशन. बिकॉज यू हैव टू कंटिन्यू, लाइक यू हैव टू बिकम मुकेश यादव, यू हैव टू बिकम संतोष पाड़ी, यू हैव टू बिकम राजीव राव, यू हैव टू एक्यूमुलेट और भूपल रामनाथकर, यू हैव टू बी और पीयूष पांडे, हूएवर, आई विल हैव टू. वो उसका कोई शॉर्टकट नहीं है. हाँ, थोड़ा नाइट आउट जल्दी ज्यादा मारोगे तो जल्दी पहुंचोगे उधर, बट एट द एंड कुछ साल लगेंगे आपको जो आप बनना है, और जस्ट आइडिया सोचना और उसको बेहांस पे या इंस्टा पे डालना इज वन थिंग, बट उसको लोग आपके आइडिया को खरीदे उसके लिए रेपुटेशन मांगता है, उसको एक्यूमुलेशन ऑफ योर सस्टेनेबल रेपुटेशन चाहिए, और उसको कमिटमेंट के बगैर नहीं आएगा. यू हैव टू स्टिक अराउंड टू योर जॉब इन अ रिपीटेटिव मैनर, ताकि लोग समझे कि ये हमेशा अच्छा फल देता है ये पेड़, तो मैं उसके नीचे मतलब अपना मतलब वो कराऊंगा, मतलब यू नो डेरा लगाऊंगा. सो दैट इज व्हाट प्रोबेबली यू हैव टू give to the मतलब give an assurance to the people who invest in you, invest in your ideas, invest in your thinking, and I think that for that you have to sustain. So मुझे लगता है ना कि ये fly by night operator है या ये मतलब live in one night stand या ऐसा type का बंदा है, तो उसको तो मैं hire नहीं करेगा सबसे पहले. I would like to hire someone who looks long term, who looks committed, and commitment आजकल कम मिलती है, तो मेरा एनीवे ज्यादा पोर्टफोलियो देखना नहीं पड़ता है, बट या थैंक यू सो मच मनीष सर, लॉट ऑफ थिंग्स टू फॉर द ना यंगस्टर्स फॉर द नेक्स्ट जनरेशन टू लर्न फ्रॉम दिस एक्सपीरियंस पीपल. यस मुकेश, कैन यू ऐड समथिंग टू दिस? व्हाट वुड यू लुक फॉर इन अ न्यू पोर्टफोलियो, इन अ फ्रेशर्स पोर्टफोलियो? फ्रेशर्स मैच भी देखता हूँ मैं तो, ऑलवेज मैं पहले देखता हूँ कि इतना पैशनेट है, क्योंकि फिर बिकॉज वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाइक ओके उसका काम इतना नहीं है अच्छा है, वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं, बट वो पैशनेट नहीं है ना, वो संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. बिकॉज इफ कभी कभी होता है काम बहुत अच्छा बट वो इट नॉट इंटरेस्टेड, मीन्स जस्ट ओके ठीक है, तो फिर वो वर्क नहीं होता कभी कभी. तो लाइक आई एम वेरी प्रिफरिंग कि यार वो थोड़ा लाइक अगर तुम किसी लाइक फॉर एग्जाम्पल लाइक एडवर्टाइजिंग में पैशनेट है, कुछ तो अलग करना है, तो वो खुद वे ढूंढा रहेगा. वो जो भी है न्यू कमर्स, वो सोल्यूशन उसको बताने का जरूरत नहीं, वो बिकॉज वो इज ऑलवेज वो सेटिस्फाइड नहीं रहेगा ना, कुछ ना कुछ तो ढूंढा रहेगा. तो आई लाइक द पैशनेट गाइज ऑलवेज, लाइक कभी मैं हर बार मैं बोलता हूँ कि यार सीनियर से एग्री करने का, मीन्स आई एम ऑलवेज राइट बिकॉज आई एम लाइक मैं सीनियर हूँ. कभी कभी होता ना कि नहीं दिस ऑल्सो यू आर राइट ऑल्सो बट दिस अदर वे, तो दैट काइंड ऑफ स्टूडेंट ऑल्सो लाइक मुझे वो लोग अच्छे लगते हैं कि वो लोग कभी कभी बोलते हैं कि नहीं ये भी है एक तरीका, वो दैट गाइज ऑल्सो गिव अ सोल्यूशन. ओके सो एंड अगेन पोर्टफोलियो डिफरेंट आइडियाज और वो तो वो एक्सपेक्ट करते हैं हम लोग, बट मैं जो भी देखता हूँ तो मैं ऑलवेज देखिए उसमें कितना पैशन है थोड़ा सा. ओके So I think this is the message for the youngsters, for the students, for the wannabes. You have to be mad about your idea. You have to be crazy. You have to be crazily passionate. Okay, in a positive way,
passionate or just crazy or just doing something for the sake of something will not help. Definitely you understand this. So this is what you have learned from both these people today. Mukesh sir, to it was a part of the game, but we got Manish sir as a bonus, really bonus. And it was a great bonus. It was a cherry on the cake. Thank you, Manish sir, for all this. And we are waiting for the scarecrow MOM. This corona COVID thing has actually, everything has turned upside down. Everyone knows. But we are expecting everything to be fine soon. And we'll see you again soon at the scarecrow MOM sessions. I can never forget those things. I have attended some 4-5 sessions and it was amazing. अपन मुकेश को ही बुलाएंगे इस बारी. ओके चलो सो आई थिंक इट वाज अ ग्रेट 1.5 hour. थैंक यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग इन एंड विल बी डूइंग दिस ऑन एंड ऑफ जितना भी हो सकता है. ओके वी मी एंड माय टीम आर ट्राइंग द बेस्ट व्हाटएवर वी कैन डू. सो सी यू ऑल सून. ओके विद सम मोर प्रोजेक्ट्स एंड सम मोर पीपल टू टॉक टू. ओके चलो बाय बाय. थैंक यू. गुड नाइट यू मनीष सर. थैंक यू अजय सर. Yes, our pleasure. Chalo, thanks everyone for joining and hope you had a great time and hope you had some learning also, right? But I would request you, it is not the end, it is just a start. You know, like I said, all these creative people can trigger something for you. Now it is your job to go back and Google some things and look at the tampon book and look at all those projects and again learn more from them. Okay? Chalo, bye-bye. Good night.